बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों की हाल है। उम्मीद करदा अल्लाह दी रहमत और फजल दे नाल तुसीं सारे भैन भरा ठीक होवोगे ते तुसीं वेख रहे हो YouTube चैनल विलेज लाइव विद इम्तियाज। दोस्तों जरा थल्ले ना निगाह मार के एक सब्सक्राइब दा लाल कलर दा बटन है ओनू उंगल ला दियो सब्सक्राइब हो जाएगा। और ये दोस्तों वास्ते रिक्वेस्ट है कि चैनल नू ज्यादा ज्यादा सब्सक्राइब कर दियो और वीडियो नू लाइक शेयर कर दियो। साडे आज फैसलाबाद सुबह 5 दा टाइम सी ते बड़ी जोर नाल बारिश होई है। तुसीं भी कमेंट करके दसो तुहाडे शहर च बारिश हो रही है कि नहीं हो रही। आज सारा दिन मौसम अच्छा रहा, हुण भी माशाल्लाह मौसम बड़ा ही अच्छा और प्यारा है। जैसे कि क्यों ना जाके पकौड़े बनाने और मजे दे पकौड़े बना के खाने। कितनी सोहनी हवा चलन दी है, बड़ा ही प्यारा मौसम है और असी इस मौसम का जरूर फायदा उठावांगे और आज असी मजेदार पकौड़े बना के खावांगे। तो तुसी भी वीडियो दे एंड तक जरूर जुड़े रहा जे। अल्हम्दुलिल्लाह जी आलू अपने छिले गए तो चलो धो के लियाने। बिस्मिल्लाह। कीड़ी तेरे मारती सी चले गया किनू खावेगा बुल्ला नु खावेगा बब्बे नु खावेगा बब्बे नु
बिस्मिल्लाह। दोस्तों ताजे ताजे पकौड़े चूल्हे दे लागे कट के खान दा कोई अपना मजा है। बड़े अज मजे दे बने पर मौसम बड़ा ही प्यारा है। बब्बे पकौड़े कैसे बने आज? वाह यार पंचा जिंदाबाद, मजेदार है ना? वाह नहीं प्यार यार नहीं।